Good morning, everybody. Good morning, RK sir. Myself is Dr. RK Patel, head of the Department Commerce, DCM Arts and Commerce College, Viramgam. Dr. NM Pithadi sir, principal of the college. Veena Deshpande, the speaker of the webinar. Ashwin Andani sir, all other teachers and my dear students. Today we are going to present a global scholarship benefits. Most of the students are not aware about the scholarships. It is very important to give information about the scholarships. Today, it is our pleasure to introduce Veena Deshpande. She is our speaker. She is the founder member of the company, and she has a very financial experience and very good team leader. In past, she has some problems. She has know that many students are not aware about the scholarships. So she has started the campaign about the awareness of global scholarships and which are the benefits of scholarship are available to the students. So that now I hand over the webinar to Veena Deshpande. Thank you, sir. Thank you so much. I would like to start ahead. Let's not waste time much. I have one request, Veena Deshpande. Most of the students, yes, are not very aware about the scholarships. So that please give, okay, detailed information, and if it is possible, then share your informations in Hindi. Communicate in Hindi. Yes, sir. Yes, sir. Ji. Hello, students. Like, I think I am audible to you guys on YouTube channel. If yes, please comment yes in the comment box so that I can understand that you can listen to me and you can hear my voice so that I can start ahead very quickly. So today we have organized this webinar in collaboration with Desai College, that is to give the awareness about the global scholarship platform. Scholarship कैसे अप्लाई करते हैं, स्कॉलरशिप को कैसे शॉर्टलिस्ट करके अवेलेबल कर सकते हो आपके लिए, हाउ कैन यू बैग द स्कॉलरशिप, दीज आर द बेसिक इन्फॉर्मेशन विच वी आर गोइंग टू प्रोवाइड टुडे. सो स्टूडेंट का पार्टिसिपेशन थोड़ा एक्टिव चाहिए यहाँ पे. आप लोग मुझे बताइए कि आप लोग अभी तक कितने स्कॉलरशिप अप्लाई किए हो, अगर कोई किए हो तो कमेंट बॉक्स पे प्लीज़ मैंशन कीजिए. Along with your course, like what course you're studying, and if any scholarship, आप कभी भी कोई scholarship apply किया हो तो उसको वहाँ पर comment box में लिख दीजिए, तब तक मैं आपको brief introduction दूंगी. पहली बात, scholarship क्या चीज़ है. Scholarship is a grant or the charity which is given to the students to pursue their education. Students को अपनी पढ़ाई continue करने के लिए scholarship दिया जाता है, and scholarship बहुत सारे resources से मिलता है. इट इज़ नॉट ओनली जस्ट गवर्नमेंट साइड से, नहीं, बहुत अदर सोर्सेज भी है जहाँ से स्कॉलरशिप मिल सकता है. जैसे कि गवर्नमेंट का सभी को पता है कि गवर्नमेंट के स्कॉलरशिप्स रहते हैं, एंड प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस आर बहुत सारे रहते हैं कि वो स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं. जैसे कि एग्जाम्पल मोड पे अगर आप बताऊँ तो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन का CSR फंड बोलते हैं, दैट इज़ यू फॉर अ सोशल कॉज, विद अ सोशल कंसर्न के लिए उसको
एज अ कॉन्ट्रीब्यूटर कुछ सोशल डेवलपमेंट के लिए डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है. यूजुअली वो 2% ऑफ प्रॉफिट जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन देते हैं अपने प्रॉफिट से, दैट इज 90% ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन आर गिविंग इन टर्म्स ऑफ स्कॉलरशिप, ताकि बच्चों की पढ़ाई रोकी ना जा सके एंड आगे जाए. दिस इज द फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, देर आर मेनी एनजीओज आर देर, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आर देर विच आर कमिंग फॉरवर्ड टू स्पॉन्सर द स्कॉलरशिप. क्राउड फंडिंग कर लेते हैं वो लोग, कहीं से स्पॉन्सरशिप उठा लेते हैं, ताकि वो लोग भी अपने स्पेसिफिक रीजन को वो लोग स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर सके. दिस इज अ थर्ड सोर्स. फोर्थ सोर्स, कम्युनिटी बेस्ड भी बहुत सारे लोग आगे आ रहे हैं, कि जैसे कि अपने कम्युनिटी रिलीजन वाइज अपने छोटे छोटे कम्युनिटीज बना रहे हैं, ताकि वो अपने कम्युनिटी की लिटरेसी रेट थोड़ा बढ़ाए. तो इसके लिए स्कॉलरशिप बहुत सारी मेजर सोर्सेस है जहाँ से स्कॉलरशिप मिल सकता है. बट द स्टूडेंट्स और द पेरेंट्स और इवन समटाइम्स द ऑर्गेनाइजेशंस आर नॉट अवेयर. आई आस्क्ड, मैंने स्टूडेंट्स को पूछा कि कोई स्कॉलरशिप अगर आप कभी अप्लाई किए हो तो बताओ, तो मुझे तो यहाँ तक अभी तक भी एक भी स्कॉलरशिप का नाम नहीं आया कमेंट बॉक्स में. तो आई एम जस्ट स्टिल वेटिंग कि अगर कोई आप कोई स्कॉलरशिप अप्लाई किए हो, अगर आप कभी कोई स्कॉलरशिप अप्लाई किए हो या उसको बैक किए हो, तो प्लीज मेंशन इन द कमेंट बॉक्स. स्कॉलरशिप हाउ, मतलब हाउ दिस ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म इज हेल्प. हम जब रिसर्च कर रहे थे ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट के ऊपर काम करने के लिए, तभी हमको पता चला कि स्टूडेंट्स हो या पेरेंट्स हो या इवन द एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, तो ये तीनों को साल भर में 3 से 5 स्कॉलरशिप होते ही पता है. वो भी कैसे अज्यूम कर रहे हैं, ये स्कॉलरशिप सिर्फ रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए है, जैसे कि कोई बहुत पुअर हो उसके लिए है, कोई माइनॉरिटी में बिलोंग करता है उसके लिए है, नहीं तो कोई पढ़ाई में बहुत अव्वल नंबर पे चल रहा है उसके लिए है. बट वेयर एज स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल थ्रू आउट द ईयर. सो फार आर डेटाबेस सेज दैट स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल फ्रॉम फर्स्ट स्टैंडर्ड टू PhD लेवल. स्कॉलरशिप सबके लिए है, बट द प्रॉब्लम इज किसी को पता नहीं है कि स्कॉलरशिप कब आते हैं, कब उसको अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट जरूरी है, ये सभी इंफॉर्मेशन बच्चों को पता ही नहीं है. उसकी वजह से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आर नॉट अप्लाइंग फॉर द स्कॉलरशिप, क्योंकि उनको जानकारी ही नहीं है कि स्कॉलरशिप कैसे अप्लाई किया जाए. अभी आता है सेकेंड थिंग इज हमारा प्लेटफॉर्म द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म विच इज एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट. ये प्लेटफॉर्म क्यों डिजाइन किया है, इसलिए बनाया गया है ताकि स्टूडेंट्स को पता चले कौन से स्कॉलरशिप्स आ रहे हैं एंड उसको हम कैसे अप्लाई करें एंड कैसे ज्यादा नंबर ऑफ स्कॉलरशिप अप्लाई करने की वजह से बेनिफिट कैसे हो सकते हैं. और स्टूडेंट समझते हैं कि दैट स्कॉलरशिप्स आर ओनली एप्लीकेबल फॉर द वन हु इज गुड एट एकेडमिक, स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल ओनली फॉर पुअर स्टूडेंट्स. नहीं, ऐसी बात नहीं है. स्कॉलरशिप्स आर एंड स्कॉलरशिप सिर्फ मॉनिटरी वैल्यू में मिलता है ऐसे समझते हैं. नहीं, ऐसे नहीं है. स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल इन वेरिड वराइटीज. वी हैव आवर रिसोर्सेज, लाइक वी हैव अराउंड 86 डिफरेंट कैटेगरीज ऑन विच स्कॉलरशिप कैन बी अवेल्ड. मतलब आप स्कॉलरशिप पा सकते हो 86 डिफरेंट कैटेगरीज. पढ़ाई के लिए आपको सबको पता है स्कॉलरशिप मिलता है, एंड स्कॉलरशिप गवर्नमेंट की तरफ से ही 2 sources से आप ले सकते हो. गवर्नमेंट का स्कॉलरशिप, जैसे कि सब बच्चे बताते हैं कि स्कॉलरशिप गवर्नमेंट का एक अप्लाई कर दिए तो हम दूसरा अप्लाई नहीं कर सकते हैं. गवर्नमेंट के ही आप 2 scholarship अप्लाई कर सकते हो, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का, एक स्टेट गवर्नमेंट का. सो वो कब आते, देन सेकेंड थिंग इज डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैटेगरीज ऑफ स्कॉलरशिप कौन से हैं. जैसे कि इट्स नॉट ओनली ऑन एकेडमिक, यू हैव स्कॉलरशिप बेस्ड ऑन योर टैलेंट ऑल्सो. स्पोर्ट्स एक्टिविटीज के लिए स्कॉलरशिप्स है. अगर आप माइग्रेंट हो, कोई एक स्टेट से दूसरे स्टेट में पढ़ाई कर रहे हो, तो उसके लिए स्कॉलरशिप है. हॉस्टल स्टे के लिए स्कॉलरशिप है. फोटोग्राफी कंटेस्ट के लिए स्कॉलरशिप है. तो लाइकवाइज अदर देन स्टडीज, लाइक यू हैव मेनी एन नंबर ऑफ डिफरेंट कैटेगरी ऑफ स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल. कॉम्पिटिशन बेस्ड स्कॉलरशिप्स है. फॉर एग्जाम्पल, आप कोई अच्छे कंटेंट राइटर हो, आप कुछ कंटेंट लिख सकते हो, तो कंटेंट बेस्ड, ऐसे कॉम्पिटिशन बेस्ड, तो कॉम्पिटिशन अवार्ड बेस्ड, एकेडमिक बेस्ड, बहुत सारे वैरायटी ऑफ स्कॉलरशिप्स हैं. तो उसके लिए हम ये द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म डिजाइन किया गया है. फॉर ईज ऑफ यूज हम बच्चों के लिए क्या कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे ये इन्फॉर्मेशन फ्लोट बहुत कर रहे हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, यूट्यूब चैनल पे हमने एक चैनल क्रिएट किया है जहाँ पे हम स्टूडेंट्स को अप्लाई प्रोसेस लिंक बता रहे हैं. स्टूडेंट को दिक्कत होती है कि वो स्कॉलरशिप मिलने के बाद भी उसको अप्लाई कैसे करें,
इसके लिए अप्लाई प्रोसेस के लिए यू कैन नो फाइंड ऑल दोज इन्फॉर्मेशन ऑन अवर यूट्यूब चैनल. तो इफ यू नीड फर्दर स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन लाइक यू कैन सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल. टेलीग्राम पे हम हैं ताकि हम स्टूडेंट्स को नोटिफाई कर सके ऑन टाइम सोशल मीडिया पे, ताकि बच्चों को अपडेटेड रहे कौन सा नया स्कॉलरशिप आया है. सो दीज आर द मेन बेसिक प्लेटफॉर्म्स वेयर वी आर प्रेजेंट, सो दैट बिकॉज स्टूडेंट्स वहाँ पे ज्यादा प्रेजेंट है. तो ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म क्या कर रहा है, यू हैव टू जस्ट रजिस्टर ऑन अ प्लेटफॉर्म विच इज एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट. तो वहां पे आपको आपका प्रोफाइल अपडेट करना पड़ेगा, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम क्या है, आपका लास्ट नेम क्या है, क्या कोर्स पढ़ रहे हो, और आपका प्रीवियस ईयर परसेंटेज क्या है, आपका फैमिली इनकम क्या है, आपका कास्ट क्या है, आप कौन से स्टेट को बिलोंग करते हो. सो दीज बेसिक इन्फॉर्मेशन वी आस्क सो दैट हम आपको रेलेवेंट स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन भेज सके. फॉर एग्जाम्पल, देर आर सम स्कॉलरशिप विच आर डेडिकेटेड फॉर गर्ल्स. सो आप अपने प्रोफाइल में जेंडर स्पेसिफाई कर रहे हो एज अ फीमेल, तो वो नोटिफिकेशन आपको स्पेसिफिकली आएगा. तो आपको फिल्टर्ड स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन आएंगे एवरी मंथ. ऑन एवरेज वी आर मेकिंग श्योर दैट यू नो 10 टू 15 स्कॉलरशिप नोटिफिकेशन विल सेंड यू विच इज रेलेवेंट फॉर योर एजुकेशन क्वालिफिकेशन. जैसे कि आपकी क्वालिफिकेशन को जो मैच हो रहा है आपकी स्टेट जहाँ पे आप हो, आपके जेंडर, आपका कास्ट, आपका इनकम, सभी बेस्ड ऑन दैट लाइक वी आर मेकिंग श्योर दैट वी विल सेंड यू रेलेवेंट स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन. फॉर दैट यू नीड टू रजिस्टर ऑन द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म विच विल हेल्प यू टू गेट द रेलेवेंट स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन ऑन योर मोबाइल फोन. फर्स्ट थिंग इज हम ये मेक श्योर कर रहे हैं कि आपको आपको जो स्कॉलरशिप एप्लीकेबल है वो आपको हम नोटिफाई कर रहे हैं. आपको जाके ढूंढने की जरूरत नहीं है कि, बट हम आपको नोटिफाई कर रहे हैं. दिस इज फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, स्टूडेंट्स को कैसे होता है, बेसिक इन्फॉर्मेशन पता नहीं रहता है. जैसे कि कोई स्कॉलरशिप का स्टार्ट डेट क्या है, स्कॉलरशिप का एंड डेट क्या है, स्कॉलरशिप मुझे एप्लीकेबल हो रहा है या नहीं हो रहा है. एवरी स्कॉलरशिप प्रोवाइडर कम्स अप विद अ लिस्ट ऑफ क्राइटेरियाज. तो वो क्राइटेरिया को आप नहीं मैच हो रहे हो तो आपको स्कॉलरशिप कभी अवेल नहीं होगा. बहुत सारे स्टूडेंट्स हमको बताते हैं कि दे आर अप्लाइंग मेनी नंबर ऑफ स्कॉलरशिप बट दे आर अनेबल टू बैक देम. इट इज बिकॉज यू माइट नॉट बी रीचिंग द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया. जैसे मैंने आपको बताया, वो गवर्नमेंट स्कॉलरशिप प्रोवाइडर हो या प्राइवेट स्कॉलरशिप प्रोवाइडर हो या इंडिविजुअल हो, कोई भी हो, एवरी वन कम्स अप विद अ लिस्ट ऑफ क्राइटेरियाज. व्हाट डू यू मीन बाय लिस्ट ऑफ क्राइटेरियाज? फॉर एग्जाम्पल, आपका परसेंटेज प्रीवियस ईयर में 30% होना जरूरी है, दिस इज द क्राइटेरिया. सेकेंड कैन बी लाइक नो यू शुड बी स्टडिंग इन दिस स्पेसिफिक कोर्स, BA, BSc, BCom, MBA, MCA. तो कोर्सेस भी डिफाइन करते हैं वहाँ पे कौन से कोर्सेस को ये स्कॉलरशिप एप्लीकेबल है. व्हाट शुड बी योर फैमिली इनकम लिमिट, इससे ज़्यादा है तो आप नो ये स्कॉलरशिप अवेल नहीं कर सकते हो. सो लाइक वाइज there are list of criteria, so we make sure that we send you those scholarships which are matching up with your eligibility criteria. So eligibility criteria is the one critical thing which student has to take care of. Then comes like you have to attach some set of documents when you are applying for the scholarship. So if any scholarship has requirements of your document verification, that might be about your ID proof, college certificates, previous mark sheets, your fees structures, all the documents which usually scholarship providers demand, that you have to list up and you have to attach. So these are the basic information. We provide it in a very crisp manner to the students. For example, name of the scholarship, providers, then scholarship amount, then to whom it is applicable, start date and end date, which course it is applicable, what all the eligibility criteria are there and what all the documents you have to attach. ये सब information हम बहुत simple way में हम students को देते हैं कि जाके वो जाके कोई internet center पे जाके ढूंढे and they have to spend some money over there. Instead of that, we are sending all these informations on the mobile phone. First thing. Second thing is, like, still after providing all this information, student find difficulty in applying that scholarship. So that time what we make sure is, every scholarship video, apply process video is uploaded on a YouTube channel. So that will help students to be not too dependent on anyone, apply their scholarships on, to submit their application without any disturbance or without any depending on anyone. So to ease this process, it's usually of 3 to 5 minutes video where student can spend that 3 to 5 minutes to know the apply process of the video and it can be useful for the students. Still, if student has any queries related to the scholarship, we are available on Instagram for one-on-one quick queries resolution.
उसके बाद भी कोई स्टूडेंट को दिक्कत हो रहा है या फिर भी कोई कन्फ्यूजन्स है, तो वी आर अवेलेबल ऑन इंस्टाग्राम वेयर वी रिजॉल्व वन ऑन वन स्टूडेंट क्वेरीज. अदर देन दैट वी आर अवेलेबल ऑन व्हाट्सएप ऑल्सो, सो दैट कोई स्टूडेंट को कोई कन्फ्यूजन हो रही है, डिफिकल्टी हो रही है अप्लाई करने के लिए, तो वी आर अवेलेबल टू हेल्प ओवर देम. तो बेसिक स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म इज प्रोवाइडिंग, विच इज एब्सोल्यूटली फ्री ऑफ कॉस्ट. मेक बेस्ट यूज ऑफ दिस सो दैट यू कैन have the more number of scholarship you can apply and avail. The more number of scholarships you are applying, the more chances you can get more number of scholarship. This is the first thing. Second thing, apply those scholarships which are going to be matching up with your profile. आप कोई स्कॉलरशिप अप्लाई कर रहे हो एंड वो आपको मैच ही नहीं हो रहा, तो इट्स ऑफ नो यूज कि आप उसको अप्लाई करोगे एंड उसको कभी बैग नहीं कर पाओगे. कोई स्टूडेंट्स को कोई क्वेश्चन है तो प्लीज ड्रॉप इन द कमेंट बॉक्स, सो दैट आई टेक नो आई आंसर ऑल द क्वेरीज आफ्टर कंप्लीशन ऑफ द सेशन. तो मेक श्योर इफ यू हैव एनी क्वेरीज प्लीज ड्रॉप इन द कमेंट बॉक्स, सो दैट आई टेक वन ऑन वन क्वेश्चन. सो दिस मंथ वी हैव अराउंड 9 to 10 active scholarship on our portal, but for you guys which is applicable is like Timken scholarship is the one, then Indira Gandhi scholarship which is dedicated for girl students, Pragati scholarship is the one like again which is dedicated for girl students, Swanath scholarship is their one, HG Infra. These are the 5 to 6 active scholarship which are available on our portal. So guys, register on the portal, get more benefits and try to apply more number of scholarship. If you guys have any queries, please ask in the comment box, drop your question on the comment box so that I can answer your queries. In general, like we have these questions of students, like there are some myths what students are carrying out. Kya main ek hi scholarship apply kar sakta? No, you can apply multiple scholarships. Second is like, I am applying for the scholarship but I am not able to get the scholarship. Don't assume that today you are applying scholarship and tomorrow you will get it, the amount will be credited in your account. So there is a process, like as you take admission, you have to write the exams, then you wait for the results. So there is a process of every application from 30 to 90 days, that's a minimum duration. Jab application start hota hai, to uska application date end hone ke liye 30 to 60 days timeline rehta hai. तो वो एप्लीकेशन प्रोसेस एंड होना चाहिए, उसके बाद आपके सभी एप्लीकेशंस फिल्टर होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, दैट इज लाइक दिस एप्लीकेशंस आर फिल्टर्ड ऑन द बेसिस ऑफ द क्राइटेरिया लिस्ट, वेदर यू आर मैचिंग विद द क्राइटेरियाज और नॉट, वेदर यू हैव प्रोवाइडेड ऑल द डॉक्यूमेंट्स विच आर रिलेटेड टू दिस that scholarship application, have you attached those documents or not, then after that the disbursement of the amount will take place. So it is a usual process of 30 to 90 days, do not rush. Till then, don't sit idle, apply more number of scholarship so that you should not miss out any of the scholarship. And scholarships are not only like which will arrive once in a year, like every month there are scholarship. We are making sure that on our portal, like we are making sure that some 30 scholarships, 30 to 40 scholarship we are adding based on the different courses, different eligibility criteria, different region, different religion, different income based, talent based, academic based, including along with this, like we are making sure that we are adding abroad related scholarships also on our portal. All scholarship details you are providing center student. I have one query on the here, like all scholarship details are you sent by all students? I did not get this question. सभी स्कॉलरशिप सभी को भेजना जरूरी नहीं है, दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू एक्सप्लेन द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म इज डूइंग. द रेलेवेंट स्कॉलरशिप नोटिफिकेशंस विल बी सेंड टू द स्टूडेंट्स ऑन एन एवरेज एवरी मंथ, लाइक 5 to 6 मैचिंग अप स्कॉलरशिप इन्फॉर्मेशन विल प्रोवाइड टू द स्टूडेंट्स ओवरऑल. थ्रू आउट एन ईयर यू कैन एस्टिमेट समवेयर बिटवीन 70 to 90 स्कॉलरशिप नोटिफिकेशंस विल सेंड टू स्टूडेंट्स विच आर मैचिंग विद देयर प्रोफाइल सो दैट दे कैन अप्लाई मोर इन नंबर. आई हैव ओनली वन क्वेरी, अदर देन दैट इफ आई हैव एनी क्वेरीज प्लीज लेट मी नो. On behalf of student, अगर आप भी सर कोई सवाल कर सकते हो तो मतलब student के कुछ सवाल हो सकते हैं, अगर आपको भी है तो आप भी उसका question पूछ सकते हो, so that I can answer those queries. Okay, students ने जो आप पूछ रहे हैं, student जो पूछ रहे हैं ऐसा पूछ रहे होंगे कि हमको सब scholarship मिल पाएगी, इनके लिए क्या क्या document चाहिए, कहाँ कहाँ से मिल पाएगी, उनका जो list सबको आप share कर सकते हैं
कॉमन आपके पास सपोज के तैयार है, इफ यू हैव रेडी लिस्ट देन शेयर द लिस्ट. जी जी हम वही बता, मैं आपको वही बता रही हूँ कि हम लोग क्या करते हैं. स्कॉलरशिप सभी एक ही साथ नहीं रहता है, हर महीने स्कॉलरशिप्स आते हैं, हर महीने नए नए स्कॉलरशिप आते हैं, तो हम क्या करते हैं हर महीने उनको नोटिफिकेशन भेजते हैं उनके मोबाइल फोन पे थ्रू व्हाट्सएप हो गया या ये नहीं तो अगर वो द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड है तो वहाँ पे भी उनको नोटिफिकेशन जाएगा. उनको जो जो स्कॉलरशिप एप्लीकेबल है उसको उसका पूरा इन्फॉर्मेशन रहता है कि उसका स्टार्ट डेट क्या है, एंड डेट क्या है और वो किसको एप्लीकेबल है एंड उसके साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट अटैच करना है. वो स्कॉलरशिप ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, 90% ऑफ द एप्लीकेशन आर ऑनलाइन, वेरी 5-10% ऑफ स्कॉलरशिप वो ऑफलाइन रहते हैं. उसका भी एप्लीकेशन फॉर्म रहता है, वहाँ पे क्या क्या इन्फॉर्मेशन करना है वो भी बताया जाता है, उसको आपको कहाँ पोस्ट करना है वो भी बताया जाएगा. अगर स्टूडेंट्स को कोई दिक्कत हो रहा है कि अप्लाई कैसे करें तो उसके लिए वो लोगों को हम इतने आसान बनाए हैं कि हमारे YouTube चैनल पे हम स्टूडेंट्स को YouTube चैनल पे ज्वाइन होने के लिए इसलिए बताया कि ताकि वो लोग वहाँ पे एक्सप्लोर कर सके वहाँ पे क्या क्या हम कर रहे हैं. हर एक स्कॉलरशिप का अप्लाई प्रोसेस वीडियो तक हम वहाँ पे अपलोड कर रहे हैं ताकि स्टूडेंट अब खुद ही अप्लाई करें, ताकि वो कॉलेज के ऊपर या इंटरनेट सेंटर में जाके वहाँ पे डिपेंडेंट ना होके खुद ही अप्लाई कर सके. इसके लिए हम अप्लाई प्रोसेस वीडियो भी हम दे रहे हैं. ये इसको छोड़ के हम वी आर अवेलेबल ऑन इंस्टाग्राम ऑल्सो विद द नेम ऑफ द ग्लोबल स्कॉलरशिप. अगर उनको कोई वन ऑन वन क्वेरीज है जहाँ पे वो यहाँ पे कोई स्कॉलरशिप अप्लाई करते हुए उनको कोई दिक्कत आ रहा है तो वहाँ पे भी वो कनेक्ट हो ओके अपनी क्वेरीज रिजॉल्व कर सकते हैं. एनी अदर क्वेश्चंस स्टूडेंट्स को मैं शॉर्ट में समझा दूं. आपका जो लेक्चर था, लेक्चर है ना पूरे का पूरा वेबिनार का प्रेजेंटेशन है, वो मैं एक मिनट में समझा दूं सबको, क्योंकि सबको पता भी नहीं होगा कैसा ज्यादा इंग्लिश थे इसलिए मैं उनको बता दूं. बिल्कुल. एक ग्लोबल स्कॉलरशिप है ना स्टूडेंट्स, ऑल माय डियर स्टूडेंट्स, एक ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म देते हैं, वहां आपको जाके रजिस्ट्रेशन करने का आपकी जो भी डिटेल है वो, फिर क्या हो गए कि जो भी आप जो एलिजिबल हो गए कि सपोज के बी ए की है और गर्ल्स के लिए ही ओनली है तो वो गर्ल्स को ही भेजेंगे जी. वो बॉयज को नहीं भेजेंगे. जिसको जो भी एप्लीकेबल हो है, वो आपको नोटिफिकेशन भेजेंगे. इसके लिए आपको ये प्लेटफॉर्म पे रजिस्ट्रेशन करवाना, फिर वो इंस्टाग्राम पे भी है, फेसबुक पे भी होंगे, व्हाट्सएप पे भी आपको भेज सकते हैं. और जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं उसी टाइम आपको सपोज के कुछ क्वेरी है तो आप ये प्लेटफॉर्म पे जाके वो आपको क्वेरी सॉल्व भी करवा देंगे. आपका फॉर्म फिलअप करने में सपोज के कोई प्रॉब्लम है तो भी वो सॉल्व करवा के आपको बताएंगे. लेकिन आपको सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, बाद में वो आपको इन्फॉर्मेशन देंगे. जी ठीक है. और कोई क्वेरी, एक कोई और पूछ रहे हैं, एनएसपी में अप्लाई किया है सो मैम इसमें अप्लाई कर सकते हैं? यस, एनएसपी गवर्नमेंट पोर्टल वाला है, गवर्नमेंट से प्रोवाइड करते हैं स्कॉलरशिप. हम मतलब ये वेबिनार से हम वही इंफॉर्मेशन पास करने की कोशिश कर रहे हैं कि अदर देन गवर्नमेंट बहुत सारे प्राइवेट स्कॉलरशिप्स भी रहते हैं जिसको भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है. तो ग्लोबल स्कॉलरशिप जो प्लेटफॉर्म है वो एक इंटरमीडिएट है, वो एक ब्रिज है ताकि स्टूडेंट्स और स्कॉलरशिप प्रोवाइडर, बहुत सारे स्कॉलरशिप्स यहाँ पे अवेलेबल है एंड स्टूडेंट्स को उसके बारे में जानकारी नहीं है, तो द ग्लोबल स्कॉलरशिप प्लेटफॉर्म इज बिकमिंग अ ब्रिज बिटवीन दीज टू पीपल सो दैट वो लोगों को एक दूसरे को जानकारी हो जाए कि कितने स्कॉलरशिप. तो और कोई इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए तो यू कैन सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल, इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हो जहाँ पे भी आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे, और टेलीग्राम पे आप फॉलो कर सकते हो जहाँ पे भी आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे, ताकि हम रेगुलरली स्टूडेंट्स कभी भूल जाते हैं अपनी पढ़ाई के रूटीन में तो हम उनको रेगुलरली रिमाइंड करते रहते हैं, तो इट विल बी बेनिफिशियल फॉर देम सो दैट दे कैन अवेलेबल ऑन दिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म. सर आपका कोई क्वेश्चन था शायद? वो एक क्वेश्चन था कि सभी के पास यहाँ जो स्टूडेंट्स है उनके पास मोबाइल भी नहीं होते हैं, तो आपके पास हर एक महीने सपोज के इतनी इतनी स्कॉलरशिप आती है, कौन सी अवेलेबल है उनका लिस्ट हमको भेज दे, हम नोटिस बोर्ड पे दिल्कुल. नोटिस बोर्ड पे हम डिस्प्ले करेंगे, कॉलेज कर देते ताकि आप स्टूडेंट्स
को फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि वो वहां से अप्लाई कर सके. वी विल डू दैट, विल डू दैट. ओके, थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. ऑल राइट, थैंक यू सो मच. लाइक इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चंस यू कैन कनेक्ट विद अस ऑन इंस्टाग्राम और लाइक ऑन व्हाट्सएप ऑल्सो वी आर अवेलेबल. यू कैन सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल सो दैट रेगुलरली आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे. इंस्टाग्राम पे आप हम आपको फॉलो कर सकते हो. हम सोशल मीडिया पे इसलिए आ रहे हैं ताकि स्टूडेंट्स मोस्टली वहाँ पे अवेलेबल है, उनको वहाँ पे नोटिफाई हो जाए. अगर आपको स्टिल कोई क्वेरीज है तो आप कॉलेज के कोऑर्डिनेटर को मिल सकते हो ताकि वो हमको कनेक्ट होकर फर्दर इन्फॉर्मेशन ले सके. तो आई वुड लाइक टू थैंक देसाई चंदूलाल मनीलाल आर्ट्स एंड कॉमर्स कॉलेज फॉर कोलैबोरेटिंग विद अस to give this awareness to the students about the global scholarship platform and what they are doing. And I would like to thank Principal Dr. Nitin Pethani sir and the coordinator Dr. Rajesh Patel sir for collaborating with us for this webinar so that it will be helpful to the students. I hope like you will spread this news to the students and कोई webinar join हो गया है नहीं हो गया उन सबको आप message convey करते रहो. And other colleges को भी ये message pass on करते रहो ताकि the platform has been designed to help the student ताकि students को ज़्यादा students को ज़्यादा benefit हो जाए. Thank you so much. Okay, thank you so much Veena Deshpande for good information to our students and it will be very helpful to our students. And please share the important information us and we will display on our college notice board. It will be very helpful to our students. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir.